अरे वाह, अरे वाह, टेस्टी पिज्जा। आज तो मैं इसे खाऊंगा। चलो जाकर कोको कोला लेकर आता हूँ। अरे वाह मालिक, गए जाता हूँ। मालिक जब तक कोको कोला लेने गए मैं जाकर पिज्जा चुरा लेता हूँ। मालिक को पता नहीं चला है। अब मैं इसे खाऊंगा। खोल कर देखता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या, इसमें तो गोल छेद है। चलो मैं वापस से जाता हूँ। मैं ये भी ले लेता हूँ। आज मैं पिज्जा को खा कर ही रहूंगा, इसे लेकर जाता हूँ। आज लगता है मालिक को पता नहीं चला। अरे बाप रे, ये क्या, इसमें भी गोल छेद है। अरे छोटू, वहाँ पर पिज्जा नहीं है, देखो यहाँ पर पिज्जा है। हम नम नम। मालिक से चोरी करता है छोटू। चलो अब मैं जाता हूँ। मालिक ने मुझे उल्लू बना दिया है। दोस्तों लाइक सब्सक्राइब कर लो।